फिल्म है द कश्मीर फाइल्स, इसने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है पहली बार विश्व के इतिहास में। मैंने सोचा नहीं था कि मैं किसी चीज में वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ूंगी, लेकिन मैंने तोड़ दिया है। वर्ल्ड रिकॉर्ड बनते देखना अपने आंखों के सामने बड़ी बात है, वो भी जलेबी का वर्ल्ड रिकॉर्ड। मेरी कंपनी कैलवे वाटर एंड सोडा ने इंटरनेशनल बुक ऑफ रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज कर लिया है। वर्ल्ड रिकॉर्ड की हैट्रिक बना के अपना नाम इंटरनेशनल बुक ऑफ रिकॉर्ड्स दर्ज करवा जा रही है। Hello guys, my name is Shivang Singh. I am from Gwalior, India, and I am 7 years old. My talent is to solve 3x3 Rubik's Cube with randomly selected blindfold on, and she is my mom. My mom name is Meenakshi Chauhan, and he is my dad. His name is Saurabh Chauhan. Now he will put me this blindfold on. नमस्कार साथियों, इस तरह से आंख बंद करके तो कई लोग बच्चे कर लेते हैं, लेकिन इसमें एक अलग ही कला है, अलग ही गुण है। इसमें हमारा बच्चा जो है शिवांग सिंह, वो आंख बंद करके बिना किसी क्यूब को मेमोराइज किए, जनरली जो लोग क्यूब सॉल्व करते हैं वो लोग पहले क्यूब को देखते हैं, फिर उसे याद कर लेते हैं और फिर आई वो ब्लाइंड फोल्ड करके उसे सॉल्व कर लेते हैं। लेकिन मेरे बच्चा देखिए, आप जैसे देख पा रहे हैं, उसने जो है पहले आंखें बंद कर ली है। अब इनमें से किसी भी क्यूब के बारे में उसको नहीं पता, मैं इसको उस तरह से खराब भी कर लेता हूँ, डिस्क्लेमर भी कर दिया है। अब वो इसको रैंडमली उठाएगा और सीधा सॉल्व करना शुरू कर देगा। ये एक तरीके की विद्या है जो कि हमारे ही प्राचीन देश की है, जिसके बारे में लोग नहीं जानते हैं। उस विद्या को शिवांग ने सीखा है और उसको ही यूज करके वो अपने बॉडी के अदर सेंसेस से, जिसमें वो स्मेल, टच और बॉडी के अदर सेंसेस को यूज करके उसको उस कलर को देख पाता है और इस विद्या को यूज करके उसको सॉल्व कर पा रहा है। मैं शिवांग की माँ बोल रही हूँ। मुझे अपना गर्व है अपने बेटे पे, शिवांग पे, जो वो इतनी जल्दी क्यूब सॉल्व कर लेता है। आज हमारा शिवांग ये विद्या अपने उससे यूज कर पा रहा है, सीख ली उसने, क्यूब सॉल्व कर लेता है। और मैं बहुत गर्व महसूस करती हूँ कि मेरा बच्चा हमेशा से इतना मल्टी टैलेंटेड रहा है। वो हमेशा ही कुछ अलग करना चाहता है और हमेशा बचपन से ही उसने अलग किया है। और आज वो भारत के लिए और हमारे देश के लिए मैं चाहती हूँ, उसे बहुत बहुत शुभकामनाएं चाहती हूँ कि वो बहुत आगे तक जाए। Thank you for International Book of Record for selecting me. Thank you very much. My talent is to solve 3x3 Rubik's Cube with blindfold on and with cotton in my eyes and cotton in my eyes, 3x3 randomly selected Rubik's Cube. And my dad teach me this power with lots of meditation, and I will not use my eyes, I will only use the power of other senses of my body. Now my mom will disassemble the cube for 15 seconds. ओके, रेडी? Yes. 1 2 3 स्टार्ट।